कमल जी आपका फोन बज रहा है। मिस्टर कमल प्लीज पिक अप द कॉल। कमल जी आपको कोई दिल से याद किया है, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए। मिस्टर कमल प्लीज पिक अप द कॉल। कमल जी आपका फोन बहुत ही देर से बज रहा है, आपको कब से बुला रहा है आपका फोन। कृपया करके अपना जरा सा टाइम निकालकर फोन पास आइए और फोन उठा लीजिए। कोई बहुत जरूरी बात करना चाहता है आपसे कमल जी, प्लीज फोन उठाइए।